यार व्हाट्सअप पे गाइस आपका न्यू हीरो फ्री फायर किलर बॉय, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें, कमेंट करें। आज हम खेलने वाले हैं फ्री फायर किलर बॉय, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें, कमेंट करें। बेल आइकन को जरूर से जरूर दबाएं, यानी कि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती नहीं। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं भाई लोग। चलो देखो आज आप लोगों को एक ट्रिक दिखाता हूँ। यार टाइम थोड़ा कम बचा है, चलो कोई बात नहीं, देखते हो पाता नहीं हो पाता, नहीं तो हम आप लोगों को अगली वीडियो में दिखाएंगे वो ट्रिक। अरे यार थोड़ी सी रह गई, कुछ बंदा 100 में से कम 10% लोगों को ये ट्रिक पता है, ज़्यादा से ज़्यादा। मतलब जो मैं करने जा रहा था आप लोग समझ गए होंगे, जो भी मतलब 10% अगर आप लोग अगर वीडियो देख रहे हो तो दीजिए लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दीजिए और ऑल का ऑप्शन दबाइए, क्योंकि आ चुका है कलारा का मैच। मतलब कभी कभार नहीं डालते सॉरी भाई, आज हमने बहुत दिन से वीडियो नहीं डाली थी। हम गोया गए थे, तो प्लीज़ आप इतनी लंबी छुट्टी नहीं करेंगे, प्लीज़ आप इसको सॉरी इस बात के लिए। लॉकडाउन तो खुल चुका है दिल्ली में। हम दिल्ली से बोले, दिल्ली मिठापुर शिव मंदिर है ना, वहाँ से बोले हम। कभी आना मिलने हमसे भी। सोच लेना कि यहाँ पे फ्री फायर किलर बॉय कौन सा है, वो सारे के सारे खुद ही बता देंगे। ले रहे हम कुछ मेडिफिट का बैग पैक का सामान मिला। अभी मेडिकेट मिल चुकी है। ये कोई ऐसे M60 का फ्री फायर में मैसेज आया है। हमारा बैग फुल जो हो चुका है यार, एक बैग मिल जाए तो निकाल के फेंक देना सामान है। फेंक दिए ले ले इसकी जगह गोली फेंक दे। थॉमस है ना ये वाली है, तो ये फेंक दे। क्या समझी कि? हाँ ठीक है चलो। चलो चलो अब काम होने वाला है हमारा। कार 98 ले चुकी है हमने। दोस्तों कोई बात नहीं, हमने कार 98 ले लिया। और पता नहीं दोस्तों उनका प्लीज़ नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इधर लगता बंदा है, देखते जाओ। बैग मिल चुका है मिठाई, बहुत खुशखबरी की बात है ये। तो जाके पहले बंदे मार ले यार भाई, वेस्ट तो पहन ले। हाँ वेस्ट भी ज़रूरी है, वैसे सब कुछ ही ज़रूरी है आजकल तो फ्री फायर में, क्योंकि थोड़े तगड़े प्लेयर आने लग गए हैं ना। उधर से ऐसे बंदा चलना भाई, चल ले भाई। वो मर गया है। बड़ी गंदी वाली कैड़ा पड़ के इधर कोने में दुपक जाते हैं और मेडिकेट लगा लेते हैं ज़रा। अच्छा होगा कि भाई 4 मेडिकेट है। ये बढ़िया बात है, हमारे पास 4 मेडिकेट है। पैसे पहली किसने थी वो देखेंगे अब। इधर यहाँ पर मिसाइल की गोली पड़ी है, ले लेते हैं। कहाँ गई? चलो अब जरा दूसरी शॉटगन ले ले यार। शॉटगन कार 98 है ना, कार 98 की जगह शॉटगन ले लेते हैं। नहीं यार बढ़िया है। चल ठीक है। यहाँ पर कोई ना कोई तो बंदा जरूर है। इधर से ऐसा बंदा दिखा, नहीं बंदा नहीं है, झाड़ है। कोई बंदा नहीं दिख रहा।
कोई बंदा नहीं दिख रहा है जरा। ब्लू बॉल ले लेते हैं। और ये मतलब इसकी एमो तो पड़ी है। चलो थोड़े बंदे नहीं दिख रहे, कोई बात नहीं। कोई तो बंदा भी नहीं दिख रहा यार। कोई बात नहीं ब्रो। मेडिकेट लेते हैं ब्रो। ब्रो यहाँ पे कुछ ना कुछ चाल है जरूर। चाल है सारी। हेल्थ गन का क्या करोगे ब्रो? हाँ सही बोल रहे हो ब्रो। ब्रो निकल गए यहाँ से। देखो कहाँ लेके आ रहा है। चाल भी ना किसी देखो मैं खाता नहीं ब्रो। ये वाला खाता नहीं ब्रो, किसी को चाल करती है। मार दिया हमने ब्रो। देव ब्रो मैंने खाता नहीं, किसी ने किसी को चाल जैसी बोली है। भाई कार नहीं लेनी, कार हमारी फट चुकी है ये। और ये भी तो ये फट चुकी है हमारी। ये तो नहीं पटेगी हमारी है भाई, इसमें से भी धुआं निकल रहा है। डेंजर जोन है, थोड़े साइड हो जाते हैं। मेडिकेट लगा लेते हैं। चलो यार एक गाड़ी नहीं मिल रही है कैसी। ये गाड़ी तक फट गई यार। हाँ जी भैया। भाई हम मर चुके हैं, इस बात के लिए सॉरी भाई। पर हम ये तगड़ा प्लेयर था भाई। चलो इसका भी देख लेते हैं। हमारे पास शॉटगन नहीं थी ना, और मैंने हाथ में वो पकड़ रखा था। भाई डीजे आल हो गए। बॉट प्लेयर नहीं है, बट क्या कर सकते हैं भाई। हम थोड़ा मतलब कम खेलने लग गए हैं अब। हम थोड़ा बहुत दिन बिजी थे अभी, थोड़े बहुत दिन के लिए। प्लीज़ भाई आप लाइक नहीं करते हो, वीडियो देख लेते हो पर लाइक नहीं करते हो भाई। आप लाइक करके ज़रूर जाया करो यार। मैंने हर किस देखा है, आप लाइक नहीं करते हो। सब कुछ देख लोगे बस, सब्सक्राइब करते हो ना, लाइक करते हो ना, बेल आइकन दबाते हो भाई। आप तो कुछ तो शेयर तो भी कर दो तो करो भाई। अच्छा आप करोगे, आप जैसे आप मेरी बात आप पॉज करो कि आप वीडियो बना रहे हो और मैं लाइक ना करूँ, आपको अच्छा लगे भाई। इसलिए प्लीज़ भाई लाइक ज़रूर कर देना। चलो देखते हैं ये चिकन डिनर होता है इनका। नहीं इनका हैंग करके दिखे। हैंग क्यों कर रहा है भाई? फेस्ट चलो बढ़िया खेल रहा है बंदा अभी तक तो। 3 के लिए हैं यार इस बंदे के तो। चलो देखते हैं, 9 बंदे बचे हैं। ये गाड़ी हमने ही फोड़ी थी।
चलो इस कार की स्कीम बहुत बढ़िया है भाई। किसी को मार तो यार। ये किसी अभी ना मार रहा है यार। ड्रॉप गिरा उधर। गोरा बंदा। दो बंदे हैं। मार यार। ग्रेनेड फेंक दे बढ़िया। भाई यार क्या कर रहा है तू? देख हो रहा देख। मेडिकेट लगा लेगा जल्दी निकल जाए। सेफ जोन भी आवा। बढ़िया दिया है पर मुझसे कह ही रहा था चला जैसे जोन में। नहीं इनको जाना ही नहीं है। अरे अब तो निकल जाए यार। गोरा बंदा। ग्लू वॉल लगा रखा है दूसरे घर में।
यार कुछ तो कर यार, है बंदे एक भी बंदा नहीं मारा है जब से, एक ही बंदा मारा यार। देखो रहा, खत्म कर इस वाले को यार, खत्म नहीं हो। अरे जोन आ गया। बाइक का भूल जाओगे प्लीज भाई, इस बात को भाई को फॉलो कर दो, लाइक कर दो, मेरी वीडियो को लाइक कर दो भाई, इस बात पे चलो हम भाई को भी लाइक कर देते हैं, फॉलो भी कर देते हैं। इस एक बार कहना चाहूँगा, पूरा कर दो भाई। हाँ 3 तक गिनता हूँ, लाइक ठोक दो, 50,000 तक लाइक होने चाहिए भाई। देखो अगली बार से वीडियो नहीं बनाऊंगा, आपने करे तो बनाऊंगा भाई, आपके ऊपर है भाई, ठीक है भाई, ओके भाई। 1 2 3, मुझे पता आपने ठोक दिया होगा।